प्रिय महान सज्जनों, यह जो आप देख रहे हैं हमारे हाथों में, यह काला फल वाला, इसका नाम है असली काला भृंगराज। यही है काला भृंगराज। इस भृंगराज को लाइए और इसके पत्तों को पीस करके और उसमें थोड़ी इसका आधा आंवला और उसका 1/4 सिकाकाई मिला करके, तीनों को पीस करके और अपने सिर में लेपन करें। आप इस प्रकार बार बार सिर में आधा घंटे 1 घंटे तक नहाने से पहले लेपन कर देते हैं तो आप देखते हैं कुछ ही दिन में आपका बाल जड़ से काला हो जाएंगे और बड़े और लंबे घने और मजबूत भी हो जाएंगे। बाल का टूटना